डेटा संग्रह शुरू करने से पहले सुनिश्चित करें कि आपके पास निम्नलिखित आइटम्स हैं: फेस मास्क, N95 या सर्जिकल मास्क, हाथों को कीटाणु रहित करने के लिए हैंड सैनिटाइजर, फोन को डेटा संग्रह के बाद साफ कीटाणु रहित करने के लिए कीटाणुनाशक वाइप या गॉज। पर्याप्त चार्जिंग के साथ एंड्रॉयड मोबाइल फोन या टैबलेट और कफ टीबी एप्लीकेशन फील्डी पहले से इंस्टॉल है। ऐप को सेंट्रल टीबी डिवीजन द्वारा दिए गए लिंक से डाउनलोड करना होगा। प्रतिभागी के घर जाने पर अपने पद नाम के साथ अपना नाम बताते हुए अपना परिचय दें और उन्हें सूचित करें कि आप NTEP से आए हैं। दरवाजे पर उपस्थित व्यक्ति से प्रतिभागी के बारे में पूछें जिसे आप निक्षय रिकॉर्ड के अनुसार ढूंढ रहे हैं। अपने प्रतिभागी से उचित ट्रिपल लेयर डिस्पोजेबल मास्क पहनने का अनुरोध करें। सूचित करें कि आप एक राष्ट्रीय गतिविधि के अंतर्गत फेफड़ों की जांच, फुफ्फुसिया टीबी के लिए संभावित नए उपकरण को डिजाइन करने के संदर्भ में आए हैं और आप उनकी खांसी और ध्वनि पैटर्न एकत्र करेंगे। यह भी उल्लेख करें कि यह अध्ययन गोपनीय होगा और डेटा संग्रह के बाद प्रतिभागी के साथ कोई रिपोर्ट साझा नहीं की जाएगी। यदि प्रतिभागी सहज हैं, तो कृपया उनकी सहमति लें और आगे की कार्रवाई के लिए उन्हें सूचित करें कि इसमें उनका 15 मिनट का समय लगेगा। फील्डी ऐप में प्रतिभागी की जानकारी भरना शुरू करें। अन्य सभी जानकारी भरें जैसे वजन, ऊंचाई, रोग के लक्षण और प्रत्येक लक्षण की अवधि, धूम्रपान और शराब के सेवन सहित तंबाकू का उपयोग जैसी आदतें। यदि प्रतिक्रिया नहीं है तो अवधि को 0 के रूप में दर्ज करें या NA चुनें। इसे खाली ना छोड़ें। फिर आपको प्रतिभागी से एक खुली और अच्छी हवादार जगह पर चलने के लिए कहना होगा जहां आप उसकी खांसी और ध्वनि पैटर्न रिकॉर्ड कर सकते हैं। अपने स्मार्टफोन या टैबलेट को प्रतिभागी से लगभग 3 फीट की दूरी पर, संभवतः समान ऊंचाई पर, लेकिन चेहरे से दूर रखें। पहली रिकॉर्डिंग के लिए प्रतिभागी को अपनी पसंद की किसी भी एक भाषा में 1 से 10 तक संख्या गिनने के लिए कहा जाना चाहिए। सुनिश्चित करें कि संख्याओं का उच्चारण करते समय एक से अधिक भाषाओं का उपयोग नहीं किया जाता है और एक ही रिकॉर्डिंग में कैप्चर किया जाता है। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। अगली 3 रिकॉर्डिंग्स के लिए प्रतिभागी को 3 बार खांसने के लिए कहा जाना चाहिए, जिसे एक दूसरे से अलग रिकॉर्ड किया जाना चाहिए। प्रतिभागी को रिकॉर्डिंग डिवाइस से दूर खांसने के लिए कहें। यदि डिवाइस बाईं ओर है तो चेहरे, खांसी की दिशा दाईं ओर होनी चाहिए और हर समय मास्क पहना हुआ होना चाहिए। यदि प्रतिभागी को स्वतः खांसी नहीं होती है तो अनुरोधित खांसी ध्वनि को रिकॉर्ड किया जाना चाहिए। अन्य 3 रिकॉर्डिंग्स के लिए प्रतिभागी को क्रमिक रूप से आ, ई, ओ की ध्वनियों को बोलने के लिए कहा जाना चाहिए। सुनिश्चित करें कि ये लंबी आवाजें हैं, लगभग 5 सेकंड तक चलती हैं और इन्हें अलग अलग रिकॉर्ड करने की आवश्यकता होती है। आ ओ। अंतिम रिकॉर्डिंग के लिए जो परिवेश में पीछे से आती आवाज से संबंधित हैं, कैप्चर करने के लिए बस रिकॉर्ड बटन को कम से कम 10 सेकंड के लिए टैप करें। जरूरत पड़ने पर इन ध्वनियों को सुना और फिर से रिकॉर्ड किया जा सकता है। एक बार सभी रिकॉर्डिंग को एकत्र हो जाने के बाद प्रक्रिया को पूरा करने के लिए सबमिट पर टैप करें। कृपया ध्यान दें कि सफलतापूर्वक सबमिशन के बाद आप फॉर्म को देखने, सुनने या बदलने में सक्षम नहीं होंगे। आपके प्रतिभागी का डेटा अब रिकॉर्ड कर लिया गया है और सफलतापूर्वक सेव कर लिया गया है। अपने प्रतिभागी को उनके सहयोग और समय के लिए धन्यवाद दें।
सभी सुरक्षा सावधानों का पालन करना ना भूलें, जैसे बायोमेडिकल के उचित निपटान, हर समय शारीरिक दूरी, हाथ बार बार धोना, डेटा संग्रह के बाद आपके स्मार्टफोन या टैबलेट की सफाई।